खेतों में लेवल क्या जा रहा है, हम लोग लेवल कर रहे हैं अपना खेत। देख सकते हो पूरा कीचड़ कीचड़ पानी पानी हो गया है हर जगह। देख सकते हो लेवल, हर खेत लेवल है हम लोग का। ये इधर रोपा लगा हुआ खेत में देख सकते हो लेवल कर दिए। ये वाला भी खेत में लेवल देख सकते हो, लेवल हो रहा है अभी, कर रहे हैं। इधर रोहित भाई क्या मस्त लेवल कर रहा है भाई। इसको भी लेवल करना है तो रोहित भाई से संपर्क करना, तो कर देगा लेवल। इतना ज़्यादा मिट्टी जा रहा है, इतना ज़्यादा मिट्टी लेके जा रहा है बेटा बेटा भाई। क्या लेवल कर रहा है भाई, क्या मस्त कर रहा है। तो गाइस